وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى ربك فارغب فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى ربك فارغب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي كريم سلوان تمام مومنین سے گزارش کی جاتی ہے کہ مجلس کا وقت ہو چکا ہے لہذا جلد سے جلد تشریف لا کر ثواب دارین حاصل کریں سلوات اللہم صلی اللہ محمد قبر اصغر کی بنانے میں بہت دیر لگی قبر اصغر کی بنانے بہت دیر لگی شہ کو ایک چاند چھپانے میں بہت دیر لگی قبر اصغر کی بنانے
बहुत देर लगी, कुछ कदम दूर है बाजार से दरबार, मगर कुछ कदम दूर है बाजार से दरबार, मगर फिर भी शहजादी को आने में बहुत देर लगी। कब्र असगर की बनाने में बहुत देर लगी, शहने हर लाश को जल्दी से उठाया, लेकिन शहने हर लाश को जल्दी से उठाया, लेकिन लाशे अकबर की उठाने में बहुत देर लगी। कब्र असगर की बनाने में बहुत देर लगी, टुकड़े चुनते हुए कासिम के कहा मौला ने, टुकड़े चुनते हुए कासिम के कहा मौला ने, हाय अफसोस के आने में बहुत देर लगी। कब्र असगर की बनाने में बहुत देर लगी, इस कदर प्यास से सूखा था गुलुए सरवर, इस कदर प्यास से सूखा था गुलुए सरवर, शिमर को तेग चलाने में बहुत देर लगी। कब्र असगर की बनाने में बहुत देर लगी, करबला जा के तकल्लुम ने यही पूछा था, करबला जा के तकल्लुम ने यही पूछा था, मुझको सरकार बुलाने में बहुत देर लगी। कब्र असगर की बनाने में बहुत देर लगी। सलवात Thank you.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد صلى الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ صلوات بھیج دیں محمد وآل محمد پروردگار عالم اپنے بنائے ہوئے اور بھیجے ہوئے دین دین اسلام کی صداقت اور حقانیت کا اعلان ان الفاظ کے ذریعے سے کر رہا ہے کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا جو کوئی بھی غیر اسلام دین کو ایکسیپٹ کرے گا تسلیم کرے گا قبول کرے گا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ پس وہ اس کا دین قبول نہ کیا جائے گا وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور وہ قیامت کے دن گھاٹا اٹھانے والے لوگوں میں سے ہوگا اس دار فانی میں چند روزوں کی دنیا میں کوئی بھی انسان اسلام کو چھوڑ کر کے شداد کی جنت بنا سکتا ہے قارون کا خزانہ جمع کر سکتا ہے فرعون جیسا محل بنوا سکتا ہے مگر اسلام کو چھوڑ کر کے مرنے کے بعد اسے ایک ذرے اور ایک رتی کے برابر بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا اگر مرنے کے بعد ہمیں فائدہ چاہیے اگر مرنے کے بعد ہمیں خسارے اور نقصان سے بچنا ہے تو ہمیں اسلام کے دائرے میں رہنا پڑے گا اسلام جیسے عدیم المثال لاجواب بے مثل و بے نظیر دین کو تسلیم کرنا پڑے گا ماننا پڑے گا یہ دین دین اسلام حضرت آدم علیہ السلام سے چلا اور اس اسلام کے لیے
अम्बिया ने न जाने कैसे कैसे मसायब बर्दाश्त किए, किसी को आरे से चीर दिया गया, किसी को लाखों मन आग में डाल दिया गया, किसी की कश्ती बनी हुई तोड़ दी जाती थी, किसी को पत्थरों से इतना मारा जाता था कि पत्थरों में छुप जाते थे। खुद हमारे नबी ने कहा कि जितनी ईज़ा अज़ियत मुझे दी गई है उतनी अज़ियत किसी नबी को नहीं दी गई। तो ये इस्लाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से चला, अम्बिया आते रहे, मसायब के समंदर को खंदा पेशानी के साथ पार करते रहे, मगर इस्लाम का पैगाम दुनिया तक पहुंचाते रहे। ये इस्लाम चलते चलाते हमारे रसूल और हमारे नबी के ज़माने तक पहुंचा। आपने 13 साल तक मक्का मुकर्रमा में तबलीग की, मगर इस्लाम कंप्लीट नहीं हुआ। यहाँ तक कि आपने हिजरत फरमाई, मक्का मुकर्रमा से निकल करके मदीना तैयबा तशरीफ लाए और वहाँ न जाने कैसे कैसे मसाइब का सामना किया। कमोबेश 80 लड़ाइयों का सामना करना पड़ा, मगर इस्लाम मुकम्मल नहीं हुआ। यहाँ तक कि जब सन 10 हिजरी में आखिरी हज से पलटे और गदीर खुम के मैदान में अबू तालिब की लाल की विलायत का ऐलान किया, अली मुर्तज़ा की इमामत व खिलाफत का ऐलान किया, तो अल्लाह ने फौरन मुकम्मल होने की अकमलतों की सनद भेजी जनाब जिब्राइल के ज़रिए से कि आज हमने दीन मुकम्मल कर दिया, नेमतें तमाम कर दी और मैं अल्लाह दीन इस्लाम से राज़ी हो गया। ये इस्लाम हमारे रसूल के ज़माने में मुकम्मल हुआ और उसके बाद हमारे रसूल को इस दुनिया से गए हुए 50 साल भी नहीं गुज़रे थे कि एक मरतबा शाम का हाकिम जिसे यजीद कहा जाता है वो इस इस्लाम को मिटाने के लिए उठा। और मैं अक्सर जुमला कहा करता हूँ कि जितनी ताकत से यजीद इस्लाम को मिटाने उठा था उससे बहुत ज़्यादा ताकत व कुव्वत से हुसैन उसे बचाने के लिए उठे और यकीनन हुसैन ने इसे बचा लिया। अब इस तमहीद के बाद मैं रास्ते में आ रहा था तो मैंने पूछा, मुझे पता चला कि सिलसिला 8-9 दिन का है मजलिसों का और जनाब हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद तहकीक साहब क़िबला जो है वो खिताब फरमा रहे हैं, वो एक दिन उनकी मौजूदगी में आपको पढ़ना है। तो मैंने बल्कि पूछा कि टॉपिक क्या बताया गया कि नुसरत दीन और इबादत शरीयत। तो मैंने सोचा कि मैं फिर के से पढ़ी जाती हैं और आप 3-4 रोज़े सुन ही रहे हैं सुनवान पर, लिहाजा मैं आपकी खदमत में आज, इससे कबल जब आया था 20-22-25 दिन पहले तो इसी मिंबर से मैंने हुसैन के एहसानात बयान किए थे। आज मैं हुसैन की बहन जैनब की अजमत बयान किए देता हूँ, इसलिए कि ये सारी चीज़ें ज़रा कम बयान होती हैं। और एक शहदा की कुर्बानियाँ और शहीदों के इम्तिहानात असर आशूर ख़त्म हो गए, मगर उसके बाद जो इम्तिहानात मुसलसल दिए साल भर तक, उन असीरों का भी तस्करा बहरहाल ज़रूरी है। अब अगर मैं एहसानात बयान करूँ तो बात रह जाएगी। ये आज जो हमें और आपको वर्षे अदा मिला है ये किसका एहसान है? बीबी सैनब ही का तो एहसान है ना। ये फर्श अदा, ये मजलिसें, ये हुसैन का नौहा, हुसैन का मातम, हुसैन का मर्जिया, ये सब किसने दिया है? जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ही ने तो दिया है। और ये कोई बिछी हुई दरी या टाट या फर्श नहीं है, आप इसे समझिए। जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे उलमा गुजरे हैं जिन्हें अल्लामा कहा जाता रहा,
अल्लामा हिल्ली, अल्लामा मजसी, उसी तरह से एक आलिम गुजरे अल्लामा बहरैनी, उनसे किसी ने सवाल किया, हुजूर ये बताए कि इंसान के लिए सबसे बड़ा शरफ क्या है। उन्होंने जवाब दिया कि एक इंसान के लिए सबसे बड़ा शरफ यह है कि वो अपने घर में फर्शे अदा बिछा ले। और उसके बाद उन्होंने जो दलील दी वो पहाड़ से ज़्यादा मजबूत, कहा इसकी दलील ये है, देखिए सबसे बड़ा शरफ ये क्यों है, कहा दलील ये है कि वो इंसान तख्त व ताज का मालिक हो जाए, सल्तनत का मालिक बन जाए, हुकूमत का मालिक बन जाए, बैतुल माल उसके कब्जे में आ जाए, लश्कर और फौज का मालिक बन जाए, मगर उसके घर हुसैन की दुखियारी माँ नहीं आ सकती है। मगर ये फर्शे अज़ा उस अमल का नाम है कि जिसके बिछने के बाद ये कायनात जिसका सदका है वो सिद्दीका तशरीफ लाती हैं। जी तब इससे बड़ा शरफ क्या हो सकता है। तो ये फर्शे अज़ा हमें जो दिया है वो किसी और ने नहीं, उन्हीं बीबी सैयदा की बेटी जनाबे ज़ैनब औलिया मकाम ने दिया है। अब एक ज़रा कभी कभी लोग बचकाने जैसी बातें करते हैं, सवाल करते हैं, इतराज़ करते हैं कि जहाँ जब हुसैन को मालूम था मैं करबला के मैदान में सर कटा करके सो जाना है तो अपने साथ अपनी बहनों को क्यों ले गए, मुखदरात इस्मत व तहारत को क्यों ले गए। आइए कुरान से इसका जवाब पूछे लेते हैं। कुरान तेरे अंदर इस सवाल का जवाब है या नहीं है, इस एतराज़ का जवाब है या नहीं है। आवाज़ आएगी, हमने जब दास्तान पढ़ी तो हमने जनाब मूसा का वाकया पढ़ा, जनाब मूसा का तस्करा हमें मिला, बड़े पूरा शोक माहौल में पैदा हो गए। माँ ने अल्लाह की तरफ से जो वही हुई और इल्हाम हुआ तो संदूक में बंद करके दरिया नील के हवाले कर दिया। ये सब तो आप सुनते ही रहते हैं, ठीक है। अच्छा, 70 रोज़ के बाद तकरीबन ये संदूक फिरौन के महल तक पहुंचा है। दरियाए नील इधर को बह रहा था, संदूक उधर को जा रहा था। अच्छा, अब इतने दिनों तक सवाल ये पैदा होता कि उस संदूक में खाने पीने की चीज़ें कहाँ से आईं। भाई कुरान का वाकया है ना, कुरान ने लिखा है, कुरान की आयत है, कुरान का सूरा है, ये कोई हिकायत रवायत हदीस तो नहीं है। साफ ज़ईफ है, उनके यहाँ हमारे यहाँ नहीं है, कुरान की आयत है, मुसलमान के यहाँ है। सवाल ये पैदा होता है इतने दिनों तक उस बंद संदूक में, पैक संदूक में जनाबे मूसा के लिए खाने पीने की चीज़ें कहाँ से आई। हर मुसलमान कहेगा अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो इंतज़ाम करने वाला है। अजीजो, अगर 70 डेज तक कंटिन्यू जनाब मूसा के लिए पैक संदूक में खाने पीने का इंतज़ाम हो सकता है तो अगर खाने काबा के अंदर अली की माँ फातिमा बिनते असद के लिए 3 दिन तक इंतज़ाम हो जाए तो ताज्जुब की बात क्या है। क्या ताज्जुब की बात है भाई, अगर जनाब मूसा के लिए इंतज़ाम हो सकता है वहाँ दरिया नील पैक संदूक के अंदर, तो यहाँ तो खाने काबा है। अब ये जब संदूक इन्होंने दरिया में डाला तो यूं ही लावारिस ने छोड़ दिया, अपनी बेटी कुलसूम से जनाब मूसा की बहन से कहा बेटी जरा तुम दरिया के किनारे किनारे चलती रहो, ये देखती रहो कि भाई का संदूक कहाँ जा रहा है। और इस तरह से चलती रहना कि किसी को पता ना चले तुम्हारे चलने का फलसफा क्या है। तो इधर जनाब मूसा दरिया का सफर कर रहे हैं, उधर बहन जो है वो भाई के संदूक की गहबानी कर रही है, देखभाल कर रही भाई की, भाई कहाँ जा रहा है। ये उसका पैगंबर बन करके जा रहा है, उसका पैगाम पहुंचाने के लिए जा रहा है, उसकी वहदानियत का डंका बजाने के लिए जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जब कोई भाई खुदा के दीन का पैगंबर बन करके चलता है, खुदा के दीन का मुहाफिज बन के चलता है, तो उसकी बहन उस भाई की मुहाफिज बन करके चलती है। अब अगर हुसैन मदीने से इस्लाम के मुहाफिज बन करके चले थे तो ज़ैनब हुसैन की मुहाफिज बन करके चली थी, ज़ैनब हुसैन की मुहाफिज बन करके चली थी। और वहाँ तो जनाबे मूसा हज़रत फ़िरऔन तक पहुँचते हैं,
और उनकी बहन कुलसूम वहीं से वापस नहीं आई जब तक के भाई को मंजिल तक नहीं पहुंचा दिया, और उसके बाद जब मंजिल तक पहुंचा दिया तो वापस हुई है। रजात का जब दाया की जरूरत हुई है तो इन्हीं ने जाकर के अपनी माँ को बुलाया है और किसी को पता भी नहीं है क्या क्या मामला है। तो अजीदा ने गिरामी इस वाकये ने बताया कि जब कोई भाई दीन का मुहाफिज बन के चलता है तो बहन उस भाई की मुहाफिज बन करके चलती है। इसीलिए हुसैन अपने हमराह जनाब ज़ैनब को लेकर के चले। पयाम आज़मी कहते हैं नकीब फतेह शह मशरकैन बन के उठी, नकीब फतेह शह मशरकैन बन के उठी, न थे हुसैन तो ज़ैनब हुसैन बन के उठी, न थे हुसैन तो ज़ैनब हुसैन बन के उठी है। अगर ज़ैनब की ज़ाते गिरामी न होती तो जो करबला के मैदान में 72 ने कामयाबी हासिल की थी वो मौजे लेती रह जाती। ये ज़ैनब का एहसान है, ज़ैनब का सदका है, ज़ैनब के कारनामे हैं कि ज़ैनब ने खुतबों के जरिए से, मजलिसों के जरिए से हुसैन की फतह का डंका करबला से कूफा, कूफा से शाम तक बजाया है। जालिम समझ रहा था हम इन्हें असीर करके लाए हैं, ज़ैनब समझ रही थी मुझे भाई की जीत के ऐलान का मौका मिल रहा है। किसी को पता न चलता करबला में किसे कत्ल किया गया, मामला क्या था। ये ज़ैनब ने इंट्रोडक्शन कराया है, ये ज़ैनब ने तारुफ कराया है। और ज़ैनब की ज़ात को आप समझिए क्या ज़ात है। ये यकुम शाबान सन 6 हिजरी को जब जनाब ज़ैनब की विलादत होती है तुम्हारे रसूल तशरीफ लाए, आने के बाद गायाली इस बच्ची का क्या नाम रखता है, कहा हुजूर आपके होते हुए मेरी क्या मजाल। रसूलुल्लाह ने कहा कि अल्लाह के होते हुए मेरी क्या मजाल। अभी गुफ्तगू हो रही थी जनाब जिब्राइल आए, आने के बाद कहा अल्लाह के रसूल परवरदिगार आलम बात हो बात दुरूद व सलाम के ये पैगाम दे रहा है, आप इस बच्ची का नाम ज़ैनब रख दीजिए इसलिए कि इसका यही नाम लौहे महफूज में लिखा हुआ है। नहीं गौर नहीं फरमाया, इसलिए कि इसका यही नाम लौहे महफूज में लिखा हुआ है। इसका मतलब यह है कि ज़ैनब का नाम लौहे महफूज से आया है, दुनिया से कहीं से नहीं आया है। हमारे रसूल ने आगोश में लिया, नन्हे लबों का बोसा लिया, रुखसारों को चूमा, अपने रुखसार को ज़ैनब के रुखसार पर रखा, रखने के बाद कहा अंते ज़ैनब, अय मेरी बेटी तू ज़ैनब है। ज़ैनब के माने क्या है, ज़ैनुल्लेअब का मुरक्कब है, ज़ैनेअब का ये मुरक्कब है। ज़ैनेअब के माने अपने बाप की जीनत, अपने बाप की जीनत ये नाम है। अब जरा अलकाबात सुन लीजिए जनाब ज़ैनब के, अलकाबात क्या है, लकब क्या क्या है जनाब ज़ैनब। सबसे पहला लकब है सिद्दीक़ए सुग़रा, दूसरा लकब है वलीयतुल उज़्मा, नामूसे कुबरा, राज़िया बिल क़द्र वल क़ज़ा, इस्मत सुगरा, राजिया बिल क़द्र वल क़ज़ा, अमीनतुल्लाह, आलिमा गैर मुअल्लिमा, फ़हीमा गैर मुफ़ाहमा, महबूबतुल्लाह, दुख्तर मुस्तफ़ा, कुर्रत आइन मुर्तज़ा, नाएबतुल ज़हरा, शफ़ीक़तुल हसन, शरीकतुल हुसैन, कफ़ील सैयद सज्जाद, फ़ाज़िला, कामिला, आक़िला, आरिफा, आबेदा, आलिमा, और आगे बढ़िए। उसके बाद क्या क्या टाइटल्स है अजीज़ान गिरामी, मुहद्दिसा, मुखब्बिरा, मुकल्लिमा, मुहद्दिसा, रज़िया, ज़किया, ताहिरा, शाहिदा, ज़ाहिदा, ज़ाहिरा, और उसके बाद अश्शुजा, अश्शुजा के बाद अल वलीगा, अलफसीहा, अलबाकिया, अकीलतुल कुरैश, उम्मुल मसाइब, उम्मुल किताब, राजदार इमामत, खातून करबला, खातून मसाइब, फातह कूफ़ो शाम, शहजादी कूफ़ो शाम, और सदफ़े बहरे इमामत, चरखे कौकबे, चरखे रिसालत, आसिया सीरत, मरियम तीनत, मलिकतुल अरब की बेटी आयत, ये मलिका खदीजा आयत, राजदार इमामत। अजीजों क्या क्या लकब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ, एक एक लकब
तशरीह चाहता है। जनाब ज़ैनब के इतने अलकाबात हैं, नाम क्या मिला? ज़ैनब। ज़ैनब के माने अपने बाप की जीनत। आम बाप की जीनत बन जाना हर बेटी को आता है, मगर ज़ैनब किसी अहरे गहरे बाप की जीनत नहीं है। उस अली की जीनत का नाम ज़ैनब है, जिनके लिए हमारे आपके रसूल ने कहा ज़य्यनू मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्ने अबी तालिब। अरे लोगों, अपनी मजलिसों को जीनत दो अली के जिक्र से। आप देखिए कि जनाब आदम से लेकर ईसा तक किसी नबी के लिए हमारे रसूल ने ये नहीं कहा। अच्छा, किसी के लिए नहीं कहा था, अपने लिए कह दिया होता, मगर अपने लिए भी नहीं कहा। क्या कहा? ज़य्यनू मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्ने अबी तालिब। लोगों, अपनी मजलिसों को जीनत दो अली के जिक्र से। अज़ीज़ाने गिरामी, आप इस मसले को समझिए, अली की ज़ाते गिरामी का नाम है, और जब अली समझ में आ जाए तो समझिए ज़ैनब किस पर्सनालिटी का नाम है, किस जात का ज़ैनब कहते हैं। याद रखिए आप, जमीन की जीनत अली, आसमान की जीनत अली, आफ्ताबो महताब की जीनत अली, सितारों के कुमकुमों की जीनत अली, कहकशा के रंगीन जाल की जीनत अली, जन्नत की बहारों की जीनत अली, कौसर की जीनत अली, तस्नीम की जीनत अली, सलसबील की जीनत अली, हुर विलमान की जीनत अली, आतिश जहन्नम की जीनत दुश्मन अली, आतिश दोजक की जीनत जी दुश्मन अली। किस किस चीज के लिए गिनाओ अजीजो? इल्म आदम की जीनत का नाम अली, आदम की जीनत का नाम अली, नूह की जीनत का नाम अली, नूह के तकवे की जीनत का नाम अली, मूसा की हैबत की जीनत का नाम अली, ईसा के ज़ोहद की कसरत की जीनत का नाम अली, मिंबर की जीनत का नाम अली, कौसर की जीनत का नाम अली, खैबर की जीनत का नाम अली, मिंबर की जीनत का नाम अली, मेहराब की जीनत का नाम अली, मुसल्ले की जीनत का नाम अली, मैदान की जीनत का नाम अली, कुरान की जीनत का नाम अली, ईमान की जीनत का नाम अली, साहिब ईमान की जीनत का नाम अली, बुजुर्ग सलमान की जीनत का नाम अली, जुल्फ़िकार की जीनत का नाम अली, अहमद मुख्तार की जीनत का नाम अली, मशीयत परवरदिगार की जीनत का नाम अली। अब अज़मत ज़ैनब सुनिए, पूरी दुनिया दीन और शरीयत की जो जीनत है उसे हैदर कर्रार कहते हैं। हैदर कर्रार की जो जीनत है उसे ज़ैनब उलिया मकाम कहते हैं। पूरी दुनिया दीन और शरीयत की जीनत का नाम हैदर कर्रार है। हैदर कर्रार की जीनत का नाम ज़ैनब उलिया मकाम है। आइए देखिए किस तरह से अपने बाप की जीनत बनी है और किस तरह से अपने नाना की जबान से मिले हुए इस लफ्ज़ की लाज ज़ैनब ने रखी है। ये हमारे आपके मौला की नमाज के लिए डूबा हुआ सूरज पढ़ना आप सुनते हैं ना। अच्छा, एक जुमला और सुन लीजिए। कहा जाता है साहब ये हाकिम वक्त है, बादशाह वक्त है, अब हाकिम वक्त कोई नहीं है। अगर किसी की वक्त पर हुकूमत चल रही हो तो आप मुझे बताएं, है कोई जो गए हुए वक्त को लौटा सके? ये फकत अबू तालिब का लाल है कि वक्त चला गया था, उंगली की पुश्त पर उभरे हुए नाखून के इशारे से दोबारा पलटा लिया है, ऐसे को हाकिम वक्त कहा जाता है। ये दो टके के लोगों को हाकिम वक्त नहीं कहा जाता, जेब नहीं देता है। हमारे आपके मौला ने जरूरत पड़ी तो डूबे हुए सूरज को पलटाया, और अच्छा हुआ पलटाने के बाद मगरिब से पलटाया, मगरिब ही में डुबो दिया। इसलिए कि जनाब इब्राहिम जब नमरूद के दरबार में गए और पूछा तुम्हारा खुदा कौन है, कहा मेरा खुदा वो है जो मुर्दा भी करता है जिंदा भी करता है, तो उसने कहा तुम्हें भी करता हूँ।
जो कैदी बुलवाए, जिसके लिए हुक्म था कि कत्ल कर दिया जाए, उसे जिंदा छोड़ दिया। जिसे जिंदा छोड़ने का हुक्म था उसे कत्ल करा दिया। कहा देखिए तो मैं भी करता हूँ, मैं भी जिंदा मुर्दा करता हूँ। जनाब इब्राहिम ने कहा मेरा खुदा वो है जो मशरिक से सूरज निकाल कर मगरिब में डुबो देता है। फबो हैदरी कफर, काबिर मबहूत हो गया, अब इसके पास कोई जवाब नहीं था। हैदर कर्रार ने मगरिब से सूरज निकाल के मगरिब में डुबोया है, मशरिक से निकाल के नहीं, वरना न जाने कितने नुसैरी हो गए होते अली को खुदा मान बैठते। अभी तो ऐसे ही नारा लगाया जा रहा अली अल्लाह अली अल्लाह अली अल्लाह, इन अक्ल के अंधों को कौन समझाए। अली की ज़ाते ग्रामी का नाम है, सजदा करके बताया कि मैं मस्जूद नहीं हूँ, मैं साजिद हूँ, जिसे सजदा करता हूँ वो मस्जूद है, वो खुदा है, वो पैदा करने वाला है। और बड़े अजीब गरीब लोग आजकल पैदा हो गए। जुमला सुन लीजिए बात आ गई साहब, अब जिन्हें मर्जा की हिज्जे नहीं आती है वो मर्जा पे एतराज कर रहे हैं। हाँ, जिन्हें आदाबे तहारत नहीं मालूम है वो अलम वक्त पर एतराज करते हैं। वो पूरी शरीयत की जिम्मेदारी लेकर के बैठा, कोई खेल तमाशा नहीं है। साहब हम तो तकलीद इमाम की करेंगे, हम तो इमाम की तकलीद करेंगे। अभी अक्ल के अंधे तुझे मालूम नहीं है, तकलीद नायबे इमाम की होती है, इमाम की बैत होती है, तकलीद नहीं होती है जी। तो आमतौर से होता ही है। तो अजीजाने गिरामी, हमारे आपके मौला ने अपनी नमाज डूबे हुए सूरज को पलटाया, बीबी ज़ैनब अपने बाबा की जीनत है, हमने हाथों को जोड़ा, अकीदत के कदमों से सफर किया, हमने कहा बीबी ए शरीकतुल हुसैन, ए हुसैन की जीत का ऐलान करने वाली, अब्बास की बहन, हुसैन की माँ जाई, औलो मोहम्मद की माँ, अकबर व असगर कासिम की फूफी, ये बताएं कि आपकी जात से मुतालिक कोई मौजूदा है ऐसा। कहा हाँ है। गौर करो, फिक्र को इस्तेमाल करो। हमने जब गौर किया, अकीदत के कदमों से सफर किया, हमने चश्मे पूर्णम से निकलने वाले आंसुओं से तहारत की, और एक मरतबा तारीख के आईने में सफर करते करते मदीने तैयबा पहुंचे, महल्ले बनी हाशिम में गए, और वहां हमने देखा एक छोटा सा मकान है जहां वो सीधा पर्दे लटक रहे हैं, टूटी हुई चटाइयां भी सही हुई हैं, फाके हो रहे हैं। मगर अजमत ये है कि मलकुल मौत भी इजाजत के बगैर घर के अंदर कदम नहीं रखता है जी। उस छोटे से बैतुल शरफ में हमने ये देखा, तारीख के ब्लैक बोर्ड पर एक बीबी सहने खाना में बैठी हुई कुरान की तिलावत कर रही, सर से रेता सरक गई, अब गैरत के मारे सूरज नहीं निकल रहा है, आसमान बिल्कुल साफ, उस जमाने में तो घड़ी नहीं थी, आज के हिसाब से कह रहा हूँ, सब 7 बज गए, 8 बज गए, 9 बज गए, 10 बज गए, अभी तक सूरज नहीं निकला। अब लोग परेशान, जब मालूम किया, इंक्वायरी की, तहकीक की, तो पता चला आज अली की गैरतदार बेटी के सर से लदा सरक गई। चरा हूँ, क्या ज़ैनब को खबर नहीं थी कि चादर सर पे है या नहीं है। अब हमारी छोटी सी टोपी अगर सर से उतर जाए फौरन पता चल जाएगा टोपी सर पे नहीं है। वो बीबी का नाम वरदा की हथेलियों लकीरों को चूम चूम के हाथ की ज़ुल्फ़िकार नस्लों की आलिमा बन गई। क्या उन ज़ैनब को मालूम है सर पे चादर या नहीं है। ये सब देखिए मस्जिद परवरदिगार काम कर रही थी उसमें। अजीजाने गिरामी, इधर सर से रदा सरक गई, गैरत से आफ्ताब नहीं निकला, इसलिए कि ज़ैनब अली की जीनत का नाम है। अब दोनों बाप बेटी के फ़ज़ाइल की मुशाहदा सुनिए। अली उस ज़ाते गिरामी का नाम है जिसने नमाज के लिए डूबे सूरज को पलटाया है। ज़ैनब उस ज़ात का नाम है जिसने पर्दे के लिए निकलते सूरज को रोका है। समझिए आप इस ज़ाते गिरामी को। और उसके बाद किस शान से इस लफ्ज की लाज रखी है जनाब ज़ैनब उलिया मकाम ने। अजीज़ो, जहां ज़ैनब ने आँख खोली है जिस घर में, वहां पंजतन पहले से मौजूद हैं, नाना भी हैं, बाबा भी हैं, मदर गिरामी भी हैं, दोनों भाई हसन हुसैन भी हैं। इन पंजतन
की गोद में पली है जैनब। कोई खेल तमाशा नहीं, पंजतन जिनके सदके में अल्लाह ने पूरी कायनात बनाई। आप हदीसे के साथ पढ़ते रहते हैं, अल्लाह ने अपने इज्जत जलाल की कसम खा के कहा इन पंजतन की मोहब्बत में हमने पूरी कायनात बनाई है। उन पंजतन की गोद में जो बीबी परवान चढ़ी हैं उन्हें जैनब कहा जाता है। तो पंजतन है वो पहले से मौजूद, तो कभी नाना ने गोद में लिया होगा, कभी बाबा ने गोद में लिया होगा, माँ ने लिया होगा, दोनों भाइयों ने लिया होगा। नाना क्या है? इस्मत व तहारत का बोलता हुआ कुरान। बाबा क्या है? अजमत व फजीलत व तहारत का बोलता हुआ कुरान। माँ क्या है? इस्मत व तहारत व इफ्फत व नजाबत व शराफत की बोलती हुई सईफा। दोनों भाई क्या है? इस्मत व तहारत के दो बोलते हुए कुरान। तो इसका मतलब यह है कि पांच बोलते हुए कुरानों की आगोश में जो बीबी परवान चढ़ी है उसे जैनब कहते हैं। यही तो वजह है कि अखलाक नाना का मिला, शजाअत बाबा से मिली है, हिम्मत माँ से मिली है, खामोशी हसन से मिली है, सब्र और शुक्र का मादा हुसैन से मिला है। मदीने से चली है तो नाना का रोल अदा करती हुई करबला के मैदान में पहुंची है तो 9 दिन 10 दिन तक भाई की तरह से खामोश रही है। और उसके बाद हुसैन नारायण, मैंने अभी आपकी खिदमत में अर्ज़ किया पयाम आज़मी के दो मिसरे कि नकीबे फतेह शाह मशरकैन बन के उठी, न थे हुसैन तो ज़ैनब हुसैन बन के उठी, हुसैन के बाद जैनब हुसैन बन के उठी हैं। और उसके बाद जब जैनब कूफा पहुंची हैं तो वक्त की खालिक़े नहजुल बलागा हैदर कर्रार बन गई है। और जब यजीद का दरबार आया है तो वक्त की अब्बास बन गई। जी समझिए ज़ाते ग्रामी को, पंजतन पहले से मौजूद हैं। क्या आजमत है, किस तरह से हैदर कर्रार की लाज रखती है। मौला अली ने दो उंगलियों से खैबर उखाड़ा है ना जी। अब जरा सुनिए, रसूलुल्लाह की वफात अभी आपने 28 सफर को मनाई है, अभी 4-5 दिन गुजरे तो रसूलुल्लाह की वफात के बाद अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ये कहते हैं या अली ये अमामा और ये जुल्फ़िकार और ये जेरा और ये घोड़ा ये सब मेरा हक है। तो मौला ने कहा ठीक है ले लीजिए, हम किसी का हक तो गस्ब करने वाले हैं नहीं, हमारा हक गस्ब हो जाता हम सब्र कर लेते हैं, हम किसी का हक गस्ब करने वाले नहीं हैं। जी बहुत बड़ा जुमला मैंने कह दिया, शायद वहां तक सह नहीं पहुंचा है। हम किसी का हक गस्ब नहीं करते, हमारा हक गस्ब हो जाता सब्र कर लेते हैं रिदाए परवरदिगार के लिए, हम किसी का हक नहीं लेते। ले लीजिए ये जुल्फ़िकार रख दी मौला ने जमीन पे, का उठा लीजिए। ऐसा उठाने के लिए हाथ लगाया मगर पूरी ताकत लगाने के बावजूद जुम्बिश भी ना दे सके। जरा है पहन लीजिए, जरा जो पहनी तो चीखने चिल्लाने लगे। कहा या अली अजीब गिरानी इसमें महसूस हो रही है, जल्दी से घबरा के उतार दी। कहा चदर आमामा आप सर पे रख दीजिए, क्या बैठ जाइए बैठे। अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब मौला अली ने सर पे अमामा रखा, कहा उठ जाइए। कहा या अली आपने सर पे अमामा रखा या पहाड़ रख दिया है, मैं तो उठ ही नहीं पा रहा हूँ। अरे आप जल्दी से उतार लीजिए। मौला ने उतार लिया। कहा मेरे लाल हसन जरा इधर आ जाओ, बैठ जाओ बेटा। इमाम हसन बैठे, मौला ने सर पे रसूलुल्लाह का अमामा रखा। कहा बेटा खड़े हो जाओ, खड़े हो गए। कहा बेटा बैठ जाओ, बैठ गए। कहा मेरे लाल खड़े हो जाओ, खड़े हो गए। कहा बैठ जाओ, बैठ गए। कहा देखा आपने। अब उसके बाद कहा मेरे लाल हुसैन तुम जरा करीब आ जाओ। बाबा क्या हुक्म है? कहा बेटा बैठ जाओ, बैठ गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर पे रसूलुल्लाह का मामा रखा। कहा खड़े हो जाओ, खड़े हो गए। कहा बैठ जाओ, बैठ गए। कहा खड़े हो जाओ, खड़े हो गए। कहा बैठ जाओ, बैठ गए। कहा देखा चाचा? कहा हाँ देख लिया जी। अब उसके बाद चौथी चीज घोड़ा। कहा देखिए वो मस्जिद के बाहर बंधा हुआ, जाइए ले लीजिए। आगे बढ़े, आगे बढ़ने के बाद जैसे करीब पहुंचे उसने ऐसी खतरनाक डरावनी आवाज निकाली कि इनके कदम वहीं के वहीं थक रुक गए, आगे नहीं बढ़ पाए। अब वो चौपाया है
गैर शऊर हैवान है जानवर है, मगर उसे भी मालूम है रसूल का हकीकी जानशीन कौन है। हाँ, इसीलिए ऐसी आवाज निकाली कि उनके कदम वहीं ठहर गए। इस वाकये से नतीजा ये निकलता है कि कोई भी इंसान मासूम के तबर्रुकात को उठा नहीं सकता है। अजीजों, अजमत ज़ैनब को सलाम कीजिए, अली की बेटी पर हमारी जाने कुर्बान हो जाए। ज़ैनब उस ज़ाते गिरामी का नाम है जिसने मासूम के तबर्रुकात नहीं उठाए हैं, मासूम को अपनी पुश्त पर उठाया है, मासूम को अपनी पुश्त पर उठाया। जलते हुए खैमे से बीमार इमाम को, अल्लाह की अमानत को जो इमामत की शक्ल में है, ज़ैनब ने अपनी पुश्त पर उठा करके निकाला है। अजब नहीं, जलते खैमे में इमामत को अपनी पुश्त पर उठा करके ज़ैनब ने नजब का रुख करके आवाज़ दी हो, बाबा दो उंगलियों से उखाड़ के हथेली पर खैबर उठाना आपका काम था। जलते हुए खैमे में जमाने के इमाम को पुश्त पर उठाना आपकी बेटी ज़ैनब का काम है। अच्छा, हुआ क्या था वहां? सारे खैमे जल गए, ठीक है, आखिरी खैमा बाकी रह गया। बीबी खैमे के अंदर आई, शाना हिलाया, कहा बेटा सारे खैमे जल गए, आखिरी खैमा बाकी रह गया, क्या हुक्म है? बाहर निकल जाए, जल के मर जाए। कहा बूबी अम्मा बाहर निकल जाइए। कहा बेटा सर पे चादर नहीं है। कहा जान बचाना वाजिब है, मैं आपसे पूछता हूँ, इतना सा मसला तो छोटी छोटी बच्चियों को भी मालूम होता है। जिसके घर में झाड़ू लगाने वाली फिजा कुरान के लहजे में बातें कर रही हो, क्या उन ज़ैनब के सामने का मसला नहीं मालूम था? मालूम था, पूछा क्यों? अब हमें और आपको देने के लिए कि एक मर्तबा 54 बरस की फूफी 23 बरस के भतीजे से मसला पूछ करके अदादारों को सबक दे गई है कि देखो, इल्म हासिल करने में कभी भी शर्म का एहसास नहीं होना चाहिए। और उससे बड़ी बात कि सारे खैमे जल गए, भरा घर उजड़ गया, 72 बिखरे हुए लाशें पड़े और तस्बीह के दानों की तरह बच्चे बिखरे हुए। ऐसे माहौल में बच्चे जमशीदो दारा पागल हो जाए, जहां बड़े बड़े बहादुरों के पानी पीते हो जाए, अक्ल के जौहर काम न कर रहे हो, वहां अली की बेटी ने मसला पूछ के बताया कि जलते हुए खैमे में ज़ैनब का दिमाग कितना काम कर रहा है। गौर फरमाइए अज़ीज़ान गिरामी, जलते हुए खैमे में ज़ैनब का दिमाग कितना सही सालिम है, कितना काम कर रहा है। ज़ैनब नबी नहीं है, ज़ैनब इमाम नहीं है, ज़ैनब रसूल नहीं है, ज़ैनब हामिले किताब नहीं है, ज़ैनब साहिब शरीयत नहीं है, ज़ैनब इमाम नहीं है, मगर इसके बावजूद भरा घर उजड़ जाने के बाद जलते हुए खैमे में गैर मासूमा नवासी का दिमाग जब इतना काम कर रहा है, तो घर में बिस्तर पर लेटे हुए रसूल के दिमाग पर बुखार का असर कहां से आ जाएगा? सलावात भेजते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद। सुन लीजिए जनाब, ज़ैनब की अजमत क्या है। कभी कभी मैं भी सोचता रहा, वो बीबी जिसे अल्लाह ने 18 भाई दिए हो, जिसका अब्बास जैसा भाई हो, उसके शानों में किसकी मजा ले रसन बांध ले, उसके सर से चादर छीन ले, किसकी मजा ले। मगर एक नतीजा मिला जब हमने इसकी तहकीक की और हमने मेहनत करके ढूंढा इसे। अबू इलियास नामी एक शख्स था, उसकी कैद में अबू वफा नामी एक शख्स मुकैद था। ये कैद से आजिद होकर के एक मतलब फरियाद करता है, रसूलुल्लाह को मदद के लिए पुकारा, हुजूर तशरीफ लाए। आने के बाद कहा, अबुल वफा ये बता कि तूने जमाने के मुश्किल कुशा को क्यों नहीं पुकारा मदद के लिए? अजब जवाब दिया। देखिए, इमाम की जब मारिफत नहीं होती है तो यही सब होता है।
अजब अजब नारे भी लगते हैं, जब अजब तरह से अदादारी मनाई जाती है, ये मारिफत ना होने का नतीजा होता है। वरना अगर नतीजे अल्लाह की अगर तौफीक शामिल हाल हो तो इनसे मंसूब हो जाने वाले जानवरों को भी इमाम की मारिफत हो जाती है। हाँ, तो ये क्या कहता है, मैंने देखा कि अली पर वक्त पड़ा मगर उनके गले में रसन बांधी गई, वो अपने आप को नहीं बचा सके। तो जो अपने को ना बचा सके मुझे क्या बचाएगा। ये सुनकर आमिना के लाल अब्दुल्ला के जाए अखलाक व किरदार व सीरत के हिमालिया हमारे रसूल साहिब खुल्क़े अज़ीम की पेशानी पे बला गए और कहा अबुल वफा क्या कह रहा है, याद रख ये खुदा रसूल से किया हुआ अली का वादा था, जो अली ने अपने गले में रसन का फंदा गवारा कर लिया, वरना इस दुनिया में इस कायनात में वो हाथ ही नहीं है जो अली के गले में रसन बांध सकता। वहीं से रोशनी लेकर के ये नाना से किया हुआ जैनब का वादा था, वरना किसी माँ के लाल में मजाल नहीं थी अब्बास की बहन के शानों में रसन बांध लेते। ये नाना से किया हुआ वादा वो और बात है, हुसैन का वादा तिबली वो नाना से वादा किया था, अब जहाँ हुसैन ने 72 कुर्बानियां देने का वादा किया था वहीं पे जैनब ने चादर देने का वादा किया था। हुसैन का वादा तिबली पढ़ा जाता है, जैनब का वादा तिबली नहीं पढ़ा जाता, इसलिए किसी को पता नहीं चलता है, वरना किसी की मजा नहीं। दो तीन शेर सुन लीजिए खास तरीके से, दो शेर सानिया ज़हरा समझ लीजिए। खुलदाई जिस गली हुर्रे दिलावर के करीब, दूर दोजख से हुआ और आया सरवर के करीब। बहुत आसानी से सुन लिया यार, खुलदाई जिस गली हुर्रे दिलावर के करीब, दूर दोजख से हुआ और आया सरवर के करीब। शुक्र है अल्लाह का नस्लें हमारी पाक हैं, शुक्र है अल्लाह का नस्लें हमारी पाक हैं। क्या दावा है, इसलिए हम रहते हैं आले पैगंबर के करीब, इसलिए हम रहते हैं आले पैगंबर के करीब। है अज़ादारों की ख्वाहिश ऐ मेरे परवरदिगार, है अज़ादारों की ख्वाहिश ऐ मेरे परवरदिगार, एक अज़ा खाना भी हो मैदान महशर के करीब, एक अज़ा खाना भी हो मैदान महशर के करीब। प्यासा जिन लोगों ने रखा फातिमा की आल को, प्यासा जिन लोगों ने रखा मुस्तफ़ा की आल को, वो कदम भी रख नहीं सकते हैं कौसर के करीब, वो कदम भी रख नहीं सकते हैं कौसर के करीब। देखिए बड़ा कीमती शेर पढ़ रहा हूँ हल्के से, मगर आपको हल्के से सुनना नहीं है। जिसका जैसा हो अमल वैसा ही वो पाएगा फल, बात तो ठीक है ना, सही है। जिसका जैसा हो अमल वैसा ही वो पाएगा फल, कुछ नहीं होता है रहने से पैगंबर के, कुछ तो जिसका जैसा हो अमल वैसा ही वो पाएगा फल। अब दो छः सुन लिए जनाब ज़ैनब से मुतालिक कि शहके एक इनकार से घबरा के बैत मर गई, शहके एक इनकार से घबरा के बैत मर गई, आने ही पाई नहीं जैनब की ठोकर के करीब, आने ही पाई नहीं, आखिरी शेर आने ही पाई नहीं जैनब की ठोकर के करीब। बोली जैनब थी जरूरत मजहब इस्लाम को, वरना किसका हाथ आता मेरी चादर के करीब, वरना किसका हाथ आता मेरी चादर के करीब। और अजीजाने गिरामी याद रखें आप, अली की बेटी कैद होकर के करबला से कूबा कूबा से शाम गई, छोड़ दी मैंने सारी बातें, और कभी मेरे बच्चे भूल करके ये ना सोचेंगे अली की बेटी मजबूर थी, नहीं, अली की बेटी मजलूमा थी, मजबूर नहीं थी। अभी मैंने टाइटल गिना है आपकी खिदमत में, एक लकब है वलियतुल उज़्मा, अल्लाह ने जनाब ज़ैनब को इतना अख्तियार दे रखा था, ये चूंकि दीन की हिफाजत का मामला था लिहाजा ज़ैनब ने सब्र किया है, वरना अल्लाह ने इतना अख्तियार दे रखा था। जब बाबू सआद से ज़ैद यजीद के दरबार में जाना हुआ है तो एक मरतबा हैदर कर्रार की बेटी ने इनकार कर दिया,
कहा तेरी मजाल है मुझे ले जाएगा दरबार में इस बाबू साहब से, न कहिएगा कि जैनब ने के हाथों से दामन सब्र छूट गया, नहीं, जैनब अपना अख्तियार दिखा रही है। कल को कोई ईमान फरोश ये ना लिखते अली की बेटी मजबूर थी, क्या करती, सब्र ही करना था, नहीं, अली की बेटी ने दो मंजिल पर अपना अख्तियार दिखाया। एक मंजिल सुन लीजिए, बाबू साहब यजीद के दाखिले दरबार में दाखिले का मामला, अली की बेटी ने कहा तेरी मजाल शिमर तू ले जाएगा, और उसके बाद अबू तुराब की बेटी ने फर्श तुराब को इशारा किया, जमीन चक हुई, शिमर को निगलना शुरू किया, टखनों तक निगल लिया, घुटनों तक निगल लिया, जानुओं तक निगल लिया, कमर तक निगल लिया, सीने तक निगल लिया, गले तक निगल लिया, कटे सर से आवाज आई, बहन जैनब जमीन से कह दे वापस कर दे वरना मेरी मेहनतें बर्बाद हो जाएंगी। ये है जैनब का अख्तियार। कभी न समझिएगा अली की बेटी मजबूर थी। और याद रखें आप, इधर नाना ने, बाबा ने, माँ ने, दोनों भाइयों ने बार बार ताकीद की थी, बहन जैनब कभी लब पर शिकवा ना आने पाए, कभी गुस्सा ना आने पाए। वजह क्या है, क्यों इतनी ताकीद है? किसी ने चार मिसरे में जवाब दिया है, क्या करूं मजबूरी है, जवाब आपको बताना है। चार मिसरे मेरे खुद के नहीं है, किसी और शायर है। जिस घड़ी दरबार में प्यासों का कुनबा आ गया, जिस घड़ी यजीद के दरबार में, जिस घड़ी दरबार में प्यासों का कुनबा आ गया, शाम का हाकिम ये बोला एक खतरा आ गया, शाम का हाकिम ये बोला एक खतरा आ गया। देखिए बीबी जैनब पर इतनी ताकीद पंजतन की क्यों थी कि गुस्सा ना आने पाए, वजह सुन लीजिए। शाम का हाकिम ये बोला एक खतरा आ गया, अरे गैस में अब्बास को जैनब ने रोका था, मगर कौन रोकेगा अगर जैनब को गुस्सा आ गया, कौन रोकेगा, अमर कोई रोकने वाला नहीं था। एक जुमला सुन लीजिए, दरबार यजीद में जो यजीद को अली की बेटी ने कहा है, जालिम सोने चांदी के तख्त पर बैठा, आधी से ज्यादा दुनिया का मालिक है, और एक मर्तबा बड़े गुरूर घमंड से कहता है, जैनब देखा तूने जिस हुकूमत के लिए तुम्हारे भाई हुसैन ने आरजू तमन्ना की थी, वो हुकूमत मुझे मिली है, सारी बातें छोड़ करके अली की बेटी ने अजीदो अजब जवाब दिया है, कहा यजीद जिसे तू हुकूमत समझ रहा है ना, ये हुकूमत नहीं है, ये कुदरत की तरफ से दो दिन के लिए मोहलत मिली है, ये मोहलत है, ये हुकूमत नहीं है। हुकूमत तो मेरे भाई की कल भी थी, आज भी है, सुबह कयामत तक रहेगी, आज भी पूरी कायनात में ना यकीन आए तो देख लीजिए, आज भाई जो फ्लैग्स होते, झंडे होते, आलम होते हैं, उनके उनकी सरहदें होती हैं, मगर हुसैन उस फतह आजम का नाम है जिसकी फतह का निशान ईरान में भी है, अफगानिस्तान में भी है, हिंदुस्तान में भी है, कोई बता नहीं सकता है। और अली की बेटी ने अलग अजब जुमला कहा, कहा यजीद सुन ले, ये वक्त की बात है जो जैनब तुझसे कलाम कर रही है, वरना जैनब तो तुझ जैसे शराबी को मुंह लगाने के लायक भी नहीं समझती। इतने बड़े हाकिम को जैनब ने उसके भरे दरबार में डांटा है, आखिरी लफ्ज रबते मसायब अजीजो, और अली की बेटी फातेह होकर के, कामयाब होकर के, जीत करके पलटी है, हार के नहीं पलटी है। आप कहेंगे क्या सबूत है, मैं कहूंगा सबूत यह है, अगर अली की बेटी सरबरहना पलटी हो तो कहिए हार के पलटी, लेकिन अगर सरे जैनब पे दोबारा चादर आ गई हो तो मानना पड़ेगा अली की बेटी जीत के पलटी है, हार के नहीं पलटी है। ये सरे जैनब पे दोबारा चादर नहीं आई है, ये फतेह जैनब का फरेरा है जो लहरा रहा है। वालिदा ने गिरामी, जैनब ने सब्र के हाथों से रिहाई जीती है, यजीद ने रहम और तरस खा करके नहीं रिहा किया है, अली की बेटी ने सब्र के हाथों से रिहाई जीती है। अजीज हमारी जानें कुर्बान हो जाएं और जैनब पर जो मदीने से करीब हो रही है, जैसे जैसे
मदीना करीब होता जा रहा है, ज़ैनब का कलेजा तड़पता जा रहा है। आज़ादारों आप ज़रा सोचिए, अगर कोई इंसान कहीं परदेश में किसी एक को खो जब वतन लौटता है ना, तो उससे पूछिए कि कैसे वो अपने वतन में कदम रखता है। ज़ैनब का भरा घर उजड़ गया, आज अली की बेटी भरा घर लुटा करके अपने वतन को लौट के आ रही है। ज़ैनब के कलेजे पे क्या गुजरी होगी, हमारी जानें कुर्बान हो जाएं। बड़ा सब्र किया है अली की बेटी ने। अज़ादारों हम और आप समझ भी नहीं सकते हैं मसाइब के किस समंदर को ज़ैनब ने पार किया है। हम और आप 1400 बरस के बाद जिन मसाइब को सुन के तड़प जाते हैं, उन सारे मसाइब को ज़ैनब ने अपनी आँखों से देखा है। किसी वाक़े का सुनना और है, देखना और है। ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाता है। हमने अब्बास के कटे शाने सुने हैं, देखे नहीं हैं। हमने अली अकबर का जख्मी कलेजा सुना है, देखा नहीं है। हमने अली असगर के गले पे तीर सुना है, देखा नहीं है। हमने कासिम का पामाल लाशा सुना है, देखा नहीं है। हमने हुसैन के गले पे चलता खंजर सुना है, देखा नहीं है। हमने सकीना के रुखसारों पर तमाचे सुने हैं, देखे नहीं है। अदादारों अली की बेटी ने सारे मसाइब अपनी आँखों से देखे हैं। खुदा न करे किसी के सामने उसकी छोटी सी बच्ची को कोई जालिम तमाचे लगाए। हाय ज़ैनब के दिल पर क्या गुजरी होगी जब सकीना को तमाचे लगते रहे होंगे। इस 4 बरस की यतीमा पर औलाद वालों इतने मसाइब पड़े कि हुसैन के बाद ये बच्ची ज्यादा दिनों जिंदा न रह सकी। शाम के जिंदान में घुट घुट के मर गई है। अदादारों आने वाली रात 5 रबीउल अव्वल की रात जो होगी ना, वो सकीना की शहादत की रात भी है। बाज़ जगहों पे 5 रबीउल अव्वल को बीबी सकीना की शहादत मनाई जाती है। आज हमारे आपके यहाँ बीबी सकीना की शहादत की याद मनाई जाती है। ताबूत बनाए जाते हैं, ताबूत उठाया जाता है। एक ताबूत होता है, उठाने वाले सैकड़ों होते हैं। लेकिन आज़ादारों जब शाम के कैद खाने में अली की बेटी ने जनाजा तैयार किया, कोई उठाने वाला नहीं। एक बीमार हाथों में हथकड़ी, पांव में बेड़ी, गले में तौके खारेदार। अजब नहीं सैयद सज्जाद ने करबला का रुख करके आवाज दी हो, ए बाबा, अरे आपने भैया अली अकबर का लाशा उठाने के लिए बच्चों को भी आवाज दे ली थी, मगर आपका लाल किसे बुलाए। अब तो वो बच्चे भी जिंदा नहीं रहे। अदादारों जंजीर में जकड़े हुए हाथों पर नन्ना सा जनाजा रखा गया और सैदानियों ने बाजुओं को संभाला। याली याली कह करके आहिस्ता आहिस्ता मेरे बीमार इमाम ने बहन का जनाजा उठाया, ला करके एक मंजिल पे रखा। तमाम बीवियों से कहा, किबले की तरफ मुँह करके बैठ जाओ, ज़मीन से मिट्टी हटाना शुरू करो। थोड़ी सी मिट्टी हटाई थी कि नन्ही सी कब्र तैयार मिली। अदादारों आपने देखा होगा बहुत सारी मैयतें कब्र में उतरते हुए, लेकिन कब्र में मैयत उतारने वाला कभी आप कैदी नहीं होता है। उसके हाथ बंधे नहीं होते हैं, हाथ खुले होते हैं, ताकतवर होता है। मगर हाय मेरा बेकस कैदी इमाम, हाथों में हथकड़ी, अरे बहन का जनाजा कैसे उतारे। एक मर्तबा मेरा मौला सोच रहा था कि सिराने से दो हाथ नमूदार हुए, लाए मेरे लाल, अरे मेरी अमानत वापस कर दे। मैं अपनी सकीना को सीने पे सुलाता था, मेरी सकीना घुट घुट के दुनिया से चली गई, बड़े नाजों से मैंने इसे पाला था। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जज़म बिक़ज़ाही व तस्लीमन लिअम्रिह। या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या ज़ल जलाल वल इकराम, तेरी ज़ात पाक का वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का सदका। महबूब हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी तमाम छोटी बड़ी ख़ताओं को बख्श दे। दुनिया में जहाँ कहीं भी उलमाए दीन मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात आबाद, उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू नामोस दीन ईमान की हिफाजत फरमा। या अल्लाह जो बेरोज़गार उन्हें रोज़ी से लगा दे, जो रोज़ी से लगे उन्हें उसाद खैर बरकत अता फरमा। मौला हुसैन का सदका हम सब की परेशानियों को दूर फरमा। मौला मुश्किल को शायद आलम का सदका हम सब की मुश्किल को आसान फरमा। बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इज़्ज़तों अज़मतों मुसीबतों का सदका। या अल्लाह हम सब की तमाम मुसीबतों को टाल दे, इन फैली हुई बीमारियों का जल्द से जल्द खात्मा कर दे। बीमार करबला बीमार मदीना का सदका, जो बीमार होने शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। जो मरीज़ या मरीज़ा उन्हें सेहत व तंदुरुस्ती ताकत और क़ुव्वत अता फरमा। या अल्लाह इन तमाम अदादारों की खिदमतों को शरफ़ कबूलियत अता फरमा, तमाम अदादारों के कारोबार में खैर बरकत अता फरमा, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा मौला हुसैन के नाम पर अपने पैसों को अपनी दौलतों को खर्च कर सकें। या अल्लाह इन तमाम घरों को आबाद रखना जिसमें हुसैन के अदादार रहते हों। परवरदिगार करबला यतीमों का सदका, जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद अता कर दें, जो साहिबान औलाद हैं उनकी औलाद को सलामत रखना। तमाम मुकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, खुसूसन शाम में बीबियों के रोज़ों की हिफाजत फरमा। जन्नतुल मौला जन्नतुल बकी की उजड़ी हुई कब्रों पर जल्द से जल्द दोबारा रोज़ों की तामीर के असबाब फराहम कर दे। फरजंद ज़हरा मुंतकिम खून हुसैन इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सब को इमाम के आवान व अंसार और महबूबों में करार दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। मातम हुसैन। सियाह रात में जिंदा के दर पे रो रो के सकीना कहती है बाबा ये सब सताती है। जुदाई आपकी उस पर ये खाक का बिस्तर, कहीं अंधेरे में बच्चों को नींद आती है। ये सुन के ज़ैनब मज़लूम बोली गम न करो, कहानी कहती हूँ तो कहानी सुन। कहानी सुनो सकीना सुनो, एक शहनशाह था सकीना, एक शहनशाह था यसरब में रहा करता था। उसका घर वो था कि कुरियान जहाँ उतरा था, दर पे जिब्रील सा दरबान रहा करता था। उसका आंगन भी सितारों से भरा रहता था, उसके दरवाजे से खाली न कोई जाता था। आसमां उसकी सखावत की कसम खाता था। सकीना कहानी सुनो, उसके बाबा को दरे इल्म कहा जाता था। माने शहजादी कौने लकब पाया था, उसके बेटों में नजर अब से नबी आता था। बेटियों को गुले पाकीज़ा कहा जाता था, उसके भाई की रग रग में
में वफा रहती थी, एक बहन साथ में साए की तरह रहती थी। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, एक दिन क्या हुआ हाय सकीना, एक दिन क्या हुआ, वो घर से सफर पर निकला, उसका सब कुनबा भी कुरान की हिफाजत को चला, अश्किया ने उसे फिर दस्त बला में घेरा, तीनी दिन तक उसे पानी भी मयसर न हुआ, हो गई आम हर एक जोर जफा उसके लिए, और फिर जंग का मैदान सजा उसके लिए। सकीना कहानी सुनो, उसके एक बेटे के सीने में सेना टूट गई, भाई के हाथ कटे तीर लगा मश्क छिदी, लाश पामाल भतीजे की भी मक्तल में हुई, बेजबा कत्ल हुआ, खस्ता छुरी दिल पे चली, उस शहनशाह के कुनबे पे गरीबी छाई, बुझ गए सारे दिए शाम गरीबा आई। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, खैमे जलने लगे नजदीक सितमगर आए, उस शहनशाह की बच्ची ने तमाचे खाए, कान जख्मी हुए खून आंखों से टपके हाए, ढूंढने बाप को मक्कल में वो कैसे जाए, जलते दामन को लिए गंज शहीदा में गई, रस्सी गर्दन में बंधी शाम के जिंदा में गई। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, फिर सकीना ने कहा हाय सकीना, फिर सकीना ने कहा रहते हैं वो लोग कहाँ, बोली जैनब के हुए सब वो असीरे जिंदा, किसा आखिर हुआ, किसा आखिर हुआ, नींद आई ना तुमको मेरी जान, बोली रो रो के सकीना फूफी अब नींद कहाँ, तुम तो कहती थी कहानी सुनो नींद आती है, इस कहानी से मेरी नींद उड़ी जाती है। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, बोली रो रो के सकीना ये मेरा किस्सा है, इस कहानी का शहनशाह मेरा बाबा है, नेजा जिसके लगा सीने में मेरा भैया है, मेरा असगर है इल, मेरा असगर है लईनों ने जिसे मारा है, बेरेदा तुम हो पुपी जान मेरी जाती है, ये कहानी तो मेरे घर की नजर आती है। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, जिसको सीने पे शहनशाह के नींद आती थी, दस्त में हाय चचा कह के जो चिल्लाती थी, जिसके कानों से लहू बहता जो प्यासी थी, अपने बाबा की जुदाई में मरी जाती थी, उस शहनशाह की बेटी वो सकीना में हूँ, जिसका दुश्वार हुआ कैद में दीना में हूँ। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो, खत्म जब सरवर और रेहान कहानी ये हुई, वो जो सुनती थी सकीना वो सकीना न रही, खत्म जब सरवर और रेहान कहानी ये हुई, वो जो सुनती थी कहानी वो सकीना न रही, थामे जंजीर नकाहत से उठा एक कैदी, एक नन्ही सी लहद कांपते हाथों से बनी, सर शहनशाह का गोदी में लहू रोता था,
वह हुसैना की बस और बपा होता था। सकीना कहानी सुनो, सकीना कहानी सुनो। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम अलैकुम या अब्दुल्ला, अस्सलाम अलैकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलाम अलैकुम या अमीर अल-मोमिनीन इब्न सैयद अल-वसीईन, अस्सलाम अलैकुम या फातिमा अज़-ज़हरा सैयदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलाम अलैकुम या मौला या गरीबुल गुरबा, अस्सलाम अलैकुम या मुइनुज़ ज़ौफ़ा इब्न फ़क़रा, अस्सलाम अलैकुम या मुग़िशश शियत बज़वार फ़ी युमिल जगा, السلام علیکم یا سمس سموس یا انیس النفوس ایوہ المدفون بارز توس، السلام علیکم یا سلطان یا بلحسن علی ابن موسیٰ رضا، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولا یا صاحب الاسر والزمان، الامان الامان الامان، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم یا شریق القرآن، السلام علیکم یا امام الانس والجان، جل اللہ تعالیٰ فرجک جہورک مخرجک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ